बहुत हो गई तेरी अच्छाई रानो। आज जब ये डाल गिरेगी तो तेरा घमंड और तेरा ये सुखी संसार सब मिट्टी में मिल जाएगा। न रहेगा घर, न रहेगी रानो। डाल टूटने की आवाज आती है। रानो अचानक घोंसले से बाहर झांकती है और बाहर कालू को कुल्हाड़ी के साथ देख सुन्न रह जाती है। कालू भाई, ये आप क्या कर रहे हैं? मेरे बच्चे अंदर सो रहे हैं, खुदा के लिए रुक जाइए। भाई कहना छोड़ दे। आज इस जंगल में सिर्फ कालू का राज होगा। जब अपना ही खून दुश्मन बन जाए तो कोई कहाँ जाए? क्या रानो अपने बच्चों को इस मुसीबत से बचा पाएगी? पुराने तूफान में सब कुछ खोने के बाद रानो चिड़िया इन 3 अंडों में अपनी नई दुनिया देख रही थी। मेरे नन्हे बच्चों, बस कुछ दिन और, जब तुम इन अंडों से बाहर आओगे तो इस सूने घर में फिर से रौनक लौट आएगी। तुम्हारे पापा और भाई बहन जहाँ भी होंगे तुम्हें देखकर बहुत खुश होंगे। रानो उन अंडों में अपना खोया परिवार देख रही थी, लेकिन पास की एक सूखी टहनी पर बैठा कालू कौवा ये सब देख रहा था। कालू, जिसे पूरा जंगल नफरत करता था, रानो की इस खुशी से जल रहा था। उसके हाथ में एक भारी कुल्हाड़ी थी जिसे वो पत्थर पर घिस रहा था। बड़ी आई माँ बनने वाली। किस्मत का मारा तो मैं हूँ रानो, जिसे देखते ही लोग पत्थर मारते हैं, और एक तू है जिससे पूरा जंगल प्यार करता है। तुझे क्या लगा तू इन अंडों के सहारे फिर से अपनी दुनिया बसा लेगी? नहीं रानो, जो खुशी मुझे नहीं मिली वो मैं तुझे भी नहीं मिलने दूंगा। रानो चिड़िया उड़कर कालू के पास आती है, क्योंकि कालू उसका पड़ोसी है। कालू भाई, आप वहाँ अकेले क्या कर रहे हैं? आइए ना, देखिए मेरे बच्चे आने वाले हैं। अब मैं अकेली नहीं रहूंगी, आप मामा बनेंगे ना इनके। चुप कर रानो। मामा और भाई के रिश्ते उन लोगों के लिए होते हैं जिनकी दुनिया में रंग होते हैं। मेरा रंग भी काला है और मेरी तकदीर भी। ये अंडे नहीं, ये तेरी बर्बादी का सामान है। रानो कालू की कड़वाहट को उसका अकेलापन समझ बैठी, पर कालू के सिर पर नफरत का खून सवार था। वो अपनी कुल्हाड़ी से रानो का घोंसला उजाड़ने की तैयारी कर चुका था। कालू को रानो का खुश रहना पसंद नहीं था। वो उसे दुखी देखना चाहता था ताकि उसे अपना अकेलापन कम लगे। वो उसके घर जाता है। रानो, इन बेजान अंडों से क्या उम्मीद लगा रखी है? इस जंगल में कोई किसी का नहीं होता। आज हंस रही है, कल जब ये दुनिया तुझे ठोकर मारेगी तब समझ आएगा। कालू भाई, आप दुनिया से नहीं खुद से नाराज है। ये करवाहट छोड़ दीजिए। एक बार किसी को अपना मानकर तो देखिए। ये जंगल आपको उजाड़ नहीं बल्कि अपना घर लगने लगेगा। रिश्ते और अपनेपन की बातें उन पर अच्छी लगती हैं जिनके पास सुंदर पंख होते हैं। मुझे तो सब मनहूस कहते हैं। देख लेना रानो, तेरा ये प्यार ही एक दिन तेरी बर्बादी की वजह बनेगा। कालू चिढ़कर वहाँ से जाने लगा। तभी उसकी नजर रानो के घोंसले के नीचे छिपी एक जहरीली नागिन पर पड़ी, जो अंडों की तरफ बढ़ रही थी। उसने नागिन को देखा और बिना कुछ कहे चुपचाप वहाँ से उड़ गया। अगर कुदरत ही तेरा घर उजाड़ना चाहती है तो मैं तुझे क्यों बचाऊं? देखते हैं रानो, तेरा ये विश्वास तुझे कैसे बचाता है। नागिन रानो के बिल्कुल करीब पहुँच गई। जैसे ही नागिन ने रानो का घर का दरवाजा खोलना चाहा, अचानक ऊपर से एक कांटेदार सूखी टहनी हवा से टूटकर नागिन के ऊपर गिर गई। कौन है वहाँ? टहनी के कांटे नागिन की आंखों के पास चुभ गए। उसे लगा कि इस पेड़ पर कोई शिकारी छिपा है। यहाँ शिकार करना खतरे से खाली नहीं, अपनी जान बचाना ही बेहतर है। नागिन तेजी से मुड़ी और पेड़ से नीचे उतरकर घने जंगल में ओझल हो गई। रानो को लगा कि शायद हवा से कोई लकड़ी गिरी है। उसे अंदाजा भी नहीं था कि मौत उसे छू कर निकल गई। शुक्र है मेरे मालिक, मेरे बच्चों को बचा लिया। हवा तो बहुत तेज है, मुझे अपने घोंसले को और मजबूत बनाना होगा। दूर बैठा कालू ये सब देख रहा था। उसका चेहरा गुस्से से लाल हो गया। बच गई, आज फिर बच गई। पर कब तक रानो? नागिन नहीं तो ये कालू की कुल्हाड़ी तेरा घर उजाड़ेगी। बहुत जल्द, बहुत जल्द। खूबसूरत मोर अपने भारी मन के साथ रानो के पेड़ के पास आता है। वो उदास था।
रानो बहन, सब कहते हैं कि मैं बहुत सुंदर हूँ, लेकिन इस सुंदरता का मैं क्या करूँ? ये भारी पंख मुझे अब बोझ लगते हैं, क्योंकि जब मैं नाचता हूँ तो कोई ताली बजाने वाला नहीं होता, और जब मैं रोता हूँ तो कोई आंसू पोंछने वाला नहीं होता। मोर भाई, अकेले तो हम सब हैं, मेरा भी कोई नहीं, पर इन अंडों में मैं अपनी पूरी दुनिया देखती हूँ। आप घबराइए मत, आज से आपका दुख मेरा दुख है, हम सब मिलकर एक परिवार बनेंगे। क्या सच में? क्या आप एक बदसूरत कौवे और मुझ जैसे अभागे मोर को अपना परिवार मानेंगी? हाँ मोर भाई, परिवार पंखों के रंग से नहीं, दिलों के मेल से बनता है। आप हमारे साथ यही रहिए। अभी रानो और मोर बात ही कर रहे थे कि मोर की नजर पेड़ के नीचे पड़े एक पुराने फटे हुए मोर पंख पर पड़ी। मोर उसे देखते ही कांपने लगा।